नमस्ते, मैं संजीवनी इमलाज किचन एंड रेसिपीज में आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको अदरक की बर्फी, जिंजर बर्फी, उसकी रेसिपी बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने ये गोंद ले लिया है, यह अदरक, मिल्क पाउडर, शक्कर, ड्राई फ्रूट्स और ये घी। अभी हम घी में से गोंद को तल के लेंगे। अभी इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे। हमारा गोंद तल कर हो गया। अब इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे। मैंने इस तरह से गोंद तल के लिया है घी में से। अभी हम शक्कर की चाशनी करेंगे। शक्कर डूबने तक पानी मिलाएंगे। अभी ये जो अदरक है, इसके ऊपर का छिलका निकाल के इसको घिसेंगे। अभी इस तरह से छिलका निकाल के इसको घिसेंगे। इस तरह से मैंने अदरक को घिस लिया है। अभी ये जो गोंद है इसको क्रश करके लेंगे। अभी हमारी चाशनी हो रही है। इस तरह से मैंने पाउडर बना के लिया है। इस कटोरी से इस तरह से दबा के अभी चाशनी में ये अदरक हम डालेंगे। किसी को अगर अदरक का तीखापन ज़्यादा लगता है तो अधिक मात्रा में वो शक्कर का यूज कर सकते हैं। अच्छी तरह से उबल गया है। अब इसमें हम जो है गोंद है उसको अब इसमें हम डालेंगे। मिल्क पाउडर भी डालते हैं। इसमें अभी हम एक ड्राई फ्रूट डालते हैं। मिल्क पाउडर की जगह पे आप मावा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने मिल्क पाउडर यूज किया है। इस तरह से हमें 2 मिनट रखना पड़ेगा। अभी ये पूरी तरह से बन गया है। अभी इसको हम एक थाली में निकालते हैं।
इस तरह से हमने थाली में निकाल दिया है। फिर ठंडा होने के बाद इसके टुकड़े बनाएंगे। छोटा छोटा पीसेस। अभी तो ये गरम है, इसके ऊपर हम इस तरह से मनुका लगा देते हैं। हमारी अदरक बर्फी तैयार हो गई है। इसको इसे मैंने छोटे छोटे पीस करने के लिए यूज किया है। इस तरह से कोई भी एक पीस हम ये हमारी अदरक बर्फी तैयार हो गई है। इसको और ठंडा होने के बाद आप किसी कंटेनर में ढक के रख सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट बन गई है और बहुत हेल्दी भी है। आप ज़रूर इसे बनाइए। आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे इस रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नमस्ते, धन्यवाद।